ناظرین، میں ہوں انجم جہاں، ہائی ٹیک اردو نیوز میں آپ کا استقبال کرتی ہوں۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ دوستو، آج آپ سبھی کے لیے ہے ایک خوشخبری۔ اب آپ کا من پسند چینل ہائی ٹیک ٹی وی دیکھ سکتے ہیں ایچ ٹی ایس، آر وی آر ڈیجیٹل، چوائس نیٹورک پر۔ اس کے علاوہ آپ ہمارے نیوز اپڈیٹس اور پروگرامز دیکھ سکتے ہیں فیس بک اور یوٹیوب پر۔ لائک کریں، شیئر کریں، اور ہاں، سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ کیپ واچنگ ہائی ٹیک ٹی وی۔ کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا قتل کا واقعہ، ایک خاتون پر نامعلوم افراد نے کیا حملہ۔ تلنگانہ کے نو منتخبہ کانگریسی نائب صدر ظفر جاوید کو مبارکباد دینے کے لیے کرناٹک کے کانگریسی منسٹر ضمیر احمد پہنچے حیدرآباد۔ کے سی آر کی عوامی میٹنگ میں مسلمان شخص کے ساتھ برہمی پر کرناٹک پردیش کانگریس کمیٹی مینورٹی ڈپارٹمنٹ چیئرمین سعید احمد نے کہا، ایک وزیر اعلیٰ کو یہ زیب نہیں دیتا۔ آنے والے اسمبلی انتخاب کی تیاری کرتے ہوئے ٹی آر ایس اور ایم آئی ایم پارٹی کے کارکنان نے مل کر کیا پیدل دورہ۔ اور سائبر آباد سی پی کی جانب سے مرو جنم نامی پروگرام کا کیا گیا انعقاد۔ اب خبریں تفصیل سے۔ کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن حدود میں قتل کا واقعہ پیش آیا، جس میں خاتون کا قتل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق اس خاتون پر نامعلوم افراد نے حملہ کیا، جس سے مقام واقعہ پر ہی خاتون کی موت واقع ہو گئی۔ کلثوم پورہ پولیس کو اطلاع ملتے ہی مقام واقعہ پر پہنچ گئی اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ آج رات میں انڈر ڈیل کو فون آیا، پرانا پل سے لنگروز نیا روڈ کے اوپر ایک لاری پارکنگ ہویا، ادھر ایک 35-40 ایئرس لیڈی کو دو آدمی مار دیا بول کے انسپکٹر کلثوم پورہ، ڈی آئی کلثوم پورہ آ کے انویسٹیگیشن کر رہے۔ دو آدمی فرار ہو گئے۔ ادھر ایک گاڑی ملے، ٹی ایس 12F 9194، اور ایکیوٹ کو بھی تھوڑا مار لگا دیا ہاتھ کو، اور انویسٹیگیشن۔ سر، ان کے نام وغیرہ سے کچھ معلوم ہوا؟ ابھی لیڈی کا نام نہیں معلوم ہوا، ابھی انکوائری کرتا، دو ایڈریس ملا انکوائری کرنے کے بعد۔ نہیں، وکیل کے اس سے کچھ اونر کا نام ایسا کچھ، اس کو محمد حسین پاشا بول کے، یہ ٹو ویلر کا نام ہے۔ سب یہاں کچھ سی سی ٹی وی فوٹیج کچھ نہیں، یہ چیک کر رہے ہیں وہ ابھی تک۔ تلنگانہ کے نو منتخبہ کانگریسی نائب صدر اور مفقم کالج کے سربراہ ظفر جاوید اور ان کے فرزند عامر جاوید سے ملاقات کے لیے اور مبارکباد دینے کے لیے کرناٹک کے کانگریسی منسٹر ضمیر احمد حیدرآباد پہنچے۔ ظفر جاوید نے ہمارے ہائی ٹیک نیوز کے نمائندے شیخ محمود سے بات کرتے ہوئے مسرت کا اظہار کیا اور کانگریس پارٹی کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ میں کانگریس کا مستقبل بالکل روشن ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے مزید کیا کہا۔ جی، دلی مسرت کا اظہار کرتا ہوں، اور ریاستی پردیش کانگریس کے صدر اتم کمار ریڈی صاحب اور کنتیا جی اور راہل گاندھی صاحب کا مشکور ہوں کہ جو ہے مجھے یہ ذمہ داری دی ہے۔ انشاءاللہ ہر کوشش کروں گا کہ یہ ذمہ داری پوری ہو، اور آنے والے انتخابات میں بھی جو ہے حالات کانگریس پارٹی کے جو ہے بڑے اچھے دکھتے ہیں اور روشن مستقبل ہے ریاست تلنگانہ میں۔ تو اس موقع کے اوپر جو ہے پارٹی کی فتح کے لیے کام کرنا جو ہے میرا پہلا نصب العین ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد پھر جو ہے کانگریس کو اور مضبوط کرتے ہیں۔ اور بھی کئی سارے کینڈیڈیٹ تھے، مگر آپ کو چنے پوسٹ کے لیے، آپ کو کیسا مانا؟ جی ہاں، میں جیسے شروع کیا کہ بہت ہی خوشی کی بات ہے، اور میں ان سب قائدین جس کا نام لیا میں مشکور ہوں ان کا، کہ
इस ज़िम्मेदारी के काबिल समझे मुझे और ज़िम्मेदारी दिए हैं, और इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि कांग्रेस पार्टी का जो है काम आऊँ और इस इंतखाबी मुहिम में भी जो है शुरुआत से ही मैं तालीमी इदारे और अखिलियती बहबूद के लिए काफ़ी लोगों को जोड़े, इस तहरीक से जोड़ा मैंने, और मुझे बड़ी खबी उम्मीद है कि ये सारे चीज़ें मिलकर इंशाल्लाह कांग्रेस का इस वक्त जो है कोई लहर चली वैसा लग रहा है और ज़रूर सरकार तेलंगाना में इंशाल्लाह बनेगी। पब्लिक के लिए कुछ मैसेज देना चाहते हैं? कांग्रेस पार्टी जो तरीके से लहर चल रही है, कांग्रेस पार्टी की जिस तरीके से कैंपेनिंग चल रही है, नए नए लोगों को पोस्टा दिए जा रहे हैं, उसके बारे में क्या? जी सामने 4.5 साल की कारकर्दगी है आवाम के सामने, और उन्हें देखा कि जब टीआरएस को मौका दिया था 2014 में, एक भी जो है उनका वायदा मंशूर में जो था वो पूरा नहीं कर सके, वो चाहे वो 12% हो या 2-bedroom हाउसेज हो, दलित चीफ मिनिस्टर हो, 3 acre ज़मीन दलितों को हो, और बिजली पानी, ये सारे चीज़ों के ऊपर जब ये नाकाम रहे हैं, तो दरअसल मैं समझता हूँ कि इनको फिर वापस आवाम के सामने जाने का कोई हक ही नहीं है टीआरएस को। कम से कम एक वादा तो पूरा होना कि जो है मंशूर पूरी, यानी 20 पेज का मंशूर है, इसमें एक भी वादा पूरा नहीं हो रहा है। और बिलखसूस अखिलियत के ताल्लुक से तो मैं ये कहूँ कि जो भी स्कीम अब चल रहे हैं इस मौजूदा हुकूमत में, वो सारे के सारे वो स्कीम है जो कांग्रेस अपने दौर में 10 साल दौर में जो इंट्रोड्यूस की थी। ये कोई नई फलाही या कोई अपनी स्कीम जो है शुरू नहीं कर पाए, और अब हम मजीद इस मंशूर में जो 18 के इलेक्शन में रिलीज़ करे हैं उसमें तो जो है बड़े ही मरात अखिलियत के वास्ते रखे हैं, और मुझे यकीन है कि जिस तरह हम 2004 से 14 तक हर वो वादा पूरा किए, अब भी जो वादे लेके आ रहे हैं आवाम के सामने, इंशाल्लाह आवाम जो है हम पूर करेंगे और आवाम जो है हमको इसके आगे भी जो है मौका देगी। जैसा ये कांग्रेस के साथ TDP CPI पूरे पार्टी अलायंस हो गए हैं, तो पूरी TRS एक तरफ, BJP एक तरफ है, BJP तो जैसा हिंदुत्व पार्टी बन गई है पूरी, पब्लिक का ये कहना है रीजनल पार्टीज मिल गए, कांग्रेस कैसा काम करेगी? मैं ये समझता हूँ कि बहुमत जो होती है जहाँ पर तेलंगाना में 60 सीट की है, वो कांग्रेस अपने बलबूते और ताकत पर ही हासिल कर लेगी, और उसके साथ जो हमारे प्रजा कुटुम्बी के जो लोग हैं ये भी हमारे साथ हैं, और इंतखाबात में भी साथ रहे और जो है आइंदा चल के हुकूमत में भी ये साथ रहेंगे, मगर 60 का फिक्र कांग्रेस खुद के जो है बलबूते। आज कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के चेयरमैन सईद अहमद ने हमारे हाईटेक न्यूज के नुमाइंदे शेख महमूद से बात करते हुए तेलंगाना के कारगुजार वजीर आला KCR को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि चंद दिन पहले जो KCR ने एक अवामी मीटिंग से खिताब करते हुए मुसलमान शख्स के साथ बरहमी से पेश आए थे, वो एक रियासत के वजीर आला को जेब नहीं देता कि वो अवाम के साथ इस तरह से पेश आए। जमहूरियत में असल हुक्मरान अवाम होती है, इन्होंने एक तानाशाह के तरह अपने आप को पेश करते हुए ये साबित किया कि वो एक तानाशाह है। इस नाजेबा हरकत से ये मालूम होता है कि KCR के नज़दीक मुसलमानों की क्या अहमियत है। सईद अहमद ने हमारे हाईटेक न्यूज़ के नुमाइंदे शेख महमूद से दिगर सवालात का भी जवाब दिया। आप मुझे ताकत दो, TRS के सरकार लाओ और TRS के MPs को जिताओ, पहले चार महीने के अंदर ही 12% रिजर्वेशन अमल करके बताऊंगा। बात करते बैठो, खामोश बैठो, वही 12% ही बोल रहे, खामोश बैठो, वही 12% ही बोल रहे, खामोश बैठो, वाटे वोड़ 12% वाड़े वोड़ो, बैठो खामोश बैठो, बैठो ना, तुम्हारे बाप को बोलूंगा क्या बात है, बैठो ना, तुम्हारे बाप को बोलूंगा क्या बात है। कर्नाटका प्रदेश के माइनॉरिटी कमेटी चेयरमैन, आइए कुछ उनसे बात करते हैं। अभी जो परसों KCR की जो मीटिंग चल रही थी, जो एक 12% के रिजर्वेशन के ऊपर एक पब्लिक में से कोई उठ के सवाल किया, तो उनको जो तरीके का रिप्लाई मिला, तो आप भी जानते हैं इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, एक चीफ मिनिस्टर स्टेट का
उसका ये फ़र्ज़ बनता है कि जब वो इलेक्शन में, चुनाव में जो मैनिफेस्टो बनाते हैं और जो मैनिफेस्टो में वो प्रॉमिसेस करते हैं, वादे करते हैं, उन वादों को पूरा करना इनका काम होता है। तो इत्तेफाक से पूरे 4.5 साल गुजर गए, इन्होंने जो वादा किया था कि माइनॉरिटीज़ को 12% का रिजर्वेशन जो देंगे, उन्होंने नहीं किया। जब भी जा कर के, हमें इस बात की खबर है कि जब भी जा कर के हमारे लीडर्स उनसे बात करते थे तो बोलते थे कि अगले रमज़ान में कर देंगे। 2 रमज़ान गुजर गए इनके वादा करने के बाद में, इन्होंने कुछ नहीं किया। और ये देख कर के बहुत ही दुख हुआ जब कोई एक माइनॉरिटी का एक आदमी उठ करके सवाल करता है कि 12% का क्या हुआ, उसका जवाब दो, तो ये उसको ज़बरदस्ती बैठने को बोलते हैं और फिर बोलते हैं मैं तुम्हारे बाप को आके बोलता हूँ। जो बहुत ही कंडम करने वाली बात है कि एक चीफ मिनिस्टर को इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए। और दूसरी बात, आपको जब पूरी बहुमत थी, पूरा आपको मेजॉरिटी थी आपकी असेंबली में, तो आपको 6 महीने पहले डिसॉल्व करने की क्या ज़रूरत पड़ गई, ये लोगों को बताना। और ये सवाल है हमारा उनसे कि आप लोगों के सामने ये इसका जवाब दीजिए कि 6 महीने पहले आपको ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई जो चुनाव को असेंबली डिसॉल्व करके जाना पड़ा। मुझे ऐसा लगता है कि इस असेंबली चुनाव के बाद में, जिसमें ये हारने वाले हैं और इनकी कुर्सी भी जाने वाली है, इसलिए कि बहुत से लोग इनको डिक्टेटर जैसा मानते हैं। ये बात और है जब तेलंगाना अलग हुआ, आंध्र प्रदेश अलग हुआ, और तेलंगाना के लोगों ने कुछ उम्मीद रखी हुई थी। और 2 दिन पहले जब मल्लिकार्जुन खड़गे साहब यहाँ पे आए थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें एक तस्वीर भी दिखाई जिसमें इन्होंने सोनिया गांधी का शुक्रिया अदा करने के लिए सारे इनके जितने भी लीडर्स थे उनको ले जाके एक फ़ोटो उन्होंने खींचवाई थी। मेरे ख्याल से अगर आप दूसरे प्रेस वालों को पूछेंगे तो मिल जाएगी। और उस वक्त इन्होंने सोनिया गांधी का शुक्रिया अदा करने गया था कि आपकी वजह से हमको तेलंगाना मिला। और यहाँ के लोगों को यह जान लेना ज़रूरी है कि प्रोटेस्ट वगैरह तो इन लोगों ने किया होगा और बहुत से लोग खुदकशी कर रहे थे, मर रहे थे। आने वाले असेंबली इंतखाब में टीआरएस और मजलिस मिलकर इंतखाब लड़ेगी, जिसकी एक झलक आज के इस दौरे में दिखाई दी, जिसमें टीआरएस पार्टी और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन दोनों पार्टियों के कारकुनान एक साथ नजर आए अवाम से मुलाकात करते हुए। इस मौके पर अहमद सादी, उमर बॉम, इकबाल बिन खलीफा और दिगर शामिल थे। आज हरा गुंडे में कैंडिडेटिंग जरिए टीआरएस की टीआरएस के लिए एमआईएम टीआरएस अलायंस है। आप पब्लिक से गुजारिश है कि 7 तारीख के दिन सुबह जल्दी उठ के, जुमा है, सुबह जल्दी उठ के वोट का अपना कीमती वोट कार के निशान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हरा गुंडे में उमर बॉम के गैस के पंप करने से स्टार्ट करे, डोर टू डोर कैनवसिंग चालू करे हैं। उमर बॉम साहब, अहमद सादी साहब हैं, सब जिन्हें टीआरएस के एमएम के पूरे कारकुना मिलके, सदर जो भी पूरे जने मिलके जो है ना डोर टू डोर कैनवसिंग चालू करें। इंशाल्लाह जो है ना असद भाई की ताइद होने से इंशाल्लाह ताला कैसा भी जो ना जीत यहाँ पर टीआरएस की क्यों। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले मैं हरा गुंडा वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि वो लोग हमारे को ऑलरेडी हमारे यहाँ से एमआईएम के लिए बहुत काम करे हैं। हमारे बराशर असदुद्दीन अवैसी साहब की हिदायत पर हम यहाँ पर टीआरएस को अलायंस में काम कर रहे हैं। अब आपके तमाम महल्ले वालों से अदाबंद गुजारिश करते हैं कि ये 7 तारीख के दिन अपना कीमती वोट हमारे टीआरएस पार्टी कार के निशान पर देकर हमारे दिगल किसान को कामयाब करिए। इंशाल्लाह हम सब मिलकर काम करेंगे यहाँ पर और डेवलपमेंट के लिए जो भी हो सकता जुफ्तजु करेंगे। हम हमारे साथ यहाँ पर अहमद सादी साहब, इकबाल बिन खलीफा साहब और टीआरएस एमआईएम के पूरे लीडर्स सदस्य हमारे साथ मौजूद हैं। इंशाल्लाह डोर टू डोर कॉन्वेंशन चल रही है हीरागुंडा एरिया, और हम पब्लिक से फिर एक बार गुजारिश करते हैं कि अपना वोट ज़ाया मत करें, गलत पार्टी को डालकर, गलत कैंडिडेट को चुनकर। इंशाल्लाह कार का निशान हमारा निशान है, कार का निशान वोट देकर हमको भारी एक्सेस कामयाब कर। जय तेलंगाना, जय तेलंगाना।
साइबराबाद कमिश्नर पुलिस की जानिब से मरो जन्म नामी एक प्रोग्राम मुनाकिद किया गया जिसमें ऑर्गेन डोनेशन के ताल्लुक से गुफ्तगू शनीद की गई जिसमें कई पुलिस के अहदेदार शामिल थे। సో ముఖ్యంగా ఆ ఉద్దేశమే బికాస్ వీఆర్ ది ఫస్ట్ రెస్పాండర్స్ ఎప్పుడాదరూ మనకి యాక్సిడెంట్ అయితే ఎప్పుడాదరూ ఏదో మెషప్ బిల్డింగ్ నుంచి కింద పడిపోతారు లేదు చెట్ నుంచి కింద పడిపోతారు సో మనము వీఆర్ ది పోలీస్ ఆర్ ది ఫస్ట్ రెస్పాండర్స్ మనము ఆ ప్రివెంటెడ్ కేసెస్ కానీ ఆ విషయం సో అలాంటి కేసెస్ మానిటర్ చేసి మనము జీవనంతో కోఆర్డినేట్ చేసి ఈ ఒక ఈ ప్రోగ్రామ్ సక్సెస్ చేయడానికి మనం ఈ ఒక లాంచ్ చేయడం జరిగింది సో ముఖ్యంగా ఈ ఒక సిస్టమ్లో పెద్ద సంఖ్యలో వచ్చిన డాక్టర్స్ సో ముఖ్యంగా మీరందరికీ నా దగ్గర నుంచి ఇక్కడ ఉన్న డాక్టర్స్ తరఫు నుంచి కూడా మీకు పేరు పేరుగా ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నాను మన వెరీ షార్ట్ నోటీస్ ఇది చాలా రోజుల నుంచి అనుకున్న లాస్ట్ టూ మంత్స్ వీన్ ట్రైన్ టు ఆర్గనైజ్ దిస్ మీటింగ్ బట్ ఏదో రకంతో ఇట్ వాస్ గెటింగ్ పోర్షన్ బట్ ఈవెన్ దో వీ వెరీ బిజీ విత్ ఎలక్షన్ బట్ ఐ థాట్ దట్ దిస్ ప్రోగ్రామ్ ఈజ్ టాప్ అని చెప్పి మనము లాంచ్ దిస్ ప్రోగ్రామ్ సో ముఖ్యంగా గత లాస్ట్ వన్ ఇయర్ నుంచి మై సెల్ఫ్ డాక్టర్ మసూదన్ గారు మన స్వర్ణత గారు వీ హీన్ ఇంటరాక్టింగ్ ఆన్ వేరియస్ ఇష్యూస్ హౌ టు టేక్ దిస్ ఆర్గన్ డొనేషన్ ఎందుకంటే చాలా కేసెస్ మనకు ఈ బ్రెయిన్ డెడ్ కేసెస్ మన పోలీస్ దృష్టికి వస్తుండవు కానీ బట్ అక్కడ ఫ్యామిలీస్కి అవగాహన లేకుండా లేదంటే ఇప్పుడు మన సుబ్రహ్మణ్యం ఎస్ఐ చెప్పినట్లు డాక్టర్స్ కొంతమంది రిఫ్యూజ్ చేయడం వల్ల బికాజ్ బేసిక్లీ లాట్ ఆఫ్ అప్రిహెన్షన్స్ ఉండడం వల్ల చాలా ఇలాంటి ఆర్గన్స్ వేస్ట్ అవుతున్నాం అని చెప్పి మన దృష్టికి రావడంతో ఈ దిస్ ప్రోగ్రామ్ హెస్ బిన్ ప్లాన్డ్ సో ముఖ్యంగా వాళ్ళిద్దరికీ నేను డాక్టర్ స్వర్ణత గారికి మసూదన్ గారికి నా తరఫు నుంచి మొత్తం మన కమిషనరేట్ ఆఫీసర్ తరఫు నుంచి పేరు పేరుగా ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నాను బికాజ్ దే హావ్ బీన్ ద మోటివేటింగ్ ఫోర్స్ బిహైండ్ లాంచింగ్ దిస్ ప్రోగ్రామ్ సో నెక్స్ట్ మనం ఈ లాంచ్ చేయాలని నేను అనుకున్నాను కానీ బట్ నాకు బిజీ వల్ల ఐ కుడ్ నాట్ ప్లాన్ బట్ డాక్టర్ మన విజయ్ డీసీపీ ట్రాఫిక్ అలాంగ్ విత్ ఈస్ ట్రాఫిక్ ఆఫీసర్స్ మన బాలకృష్ణ లాట్ ఆఫ్ గత ఒక నెల నుంచి బాగా ప్లాన్ చేసి బాగా స్టడీ చేసి ఎట్లా చేస్తే బాగుంటుందని చెప్పిన ఉద్దేశంతో వాళ్ళు బాగా ప్లాన్ చేసి ఈ ఒక ప్రోగ్రామ్ చేయడం జరిగింది సో వాళ్ళు కూడా నేను మొత్తం డీసీపీ విజయ్కు వాళ్ళు ట్రాఫిక్ సిబ్బంది అందరు కూడా నేను పేరు పేరుగా ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నాను సో ముఖ్యంగా అందరికి తెలుసు డాక్టర్ అశోక్ చెప్పినట్లు మనం దాదాపు ఈ ఒక లాస్ట్ నవంబర్ దాకా వి హావ్ లాస్ట్ 5693 పీపుల్ ఇన్ ట్రాఫిక్ ఇన్ రోడ్ యాక్సిడెంట్స్ 5693 మంది మన ప్రెస్ క్లబ్ మే ఆర్యా వైశ్యా యూత్ ఫౌండేషన్ కి జానిబ్ సే ఏక్ మీటింగ్ మునఖిద్ కీ గయి జిస్మే ఇస్ తన్జీమ్ కే మెంబర్ జై వస్వీ నే హమారే హైటెక్ న్యూస్ సే బాత్ కర్తే హువే బతాయా కి కల్ సుబహ 5 బజే సే సికింద్రాబాద్ ఔర్ హైదరాబాద్ మే వెంకటేశ్వర స్వామీ కళ్యాణ్ మహోత్సవ్ ప్రోగ్రామ్ కియా జాయేగా ఉస్కి తఫ్సీలాత్ బతాయి జై వాసవి కల్ సుబహ తిది సుబహ 5 బజే సే రాత్ 12 బజే తక్ జో హైదరాబాద్ మే సికింద్రాబాద్ మే ఆర్యవైశ్య యూత్ అసోసియేషన్ ఆర్గనైజేషన్ సే శ్రీ వెంకటేశ్వర స్వామి కళ్యాణ మహోత్సవం కే తరఫ్ సే జో కల్ ప్రోగ్రామ్ నిర్వహిత్ హో రా హై ఉస్కే లియే సారీ తెలంగాణకే సారీ దునియాకే సబ్ లోగోంకో హమ్ ఆజ్ శుభకామనా దేతే హుయే కల్ జో సుబహ సే రాత్ ప్రోగ్రామ్స్ జో భీ హో రహే ఉస్మే ఆప్ సబ్ లోగ్ భక్త లోగ్ హాజర్ హోనే కే లియే హమారా యూత్ ఫౌండేషన్ సే హమ్ లోగ్ ఆహ్వానిత్ కర్తే హై కల్ కే యే శుభ దిన్ కే లియే అప్నే మాజీ సీఎం రోషయాజీ ఔర్ తాళపాక స్వామీజీ ఇస్మే షామిల్ హో రహే హై ఇస్కే లియే ఆప్ సబ్ లోగోం కో హమారా యే ఆహ్వానిత్ హై కల్ ఇస్కే జో కళ్యాణోత్సవం మే పార్టిసిపేట్ కర్నే కే లోగ్ జో భీ ఆ రహే హై ఓ ట్రెడిషన్ మే ఆకే ఈవినింగ్ 5:30 కో ఎర్ర నరసింహ గార్డెన్ ఎర్ర శ్రీనివాస్ గార్డెన్స్ మే ఏ జో కార్యక్రమం హో రహా హై ఇస్మే ఆప్ సబ్కా పార్టిసిపేషన్ హోనే కే లియే హమారే ఆర్యవైశ్య యూత్ ఫౌండేషన్ సికింద్రాబాద్ కే ఓర్ సే హమ్ లోగ్ ఆప్కో నివేదన్ కర్తే హై ఔర్ శుభకామనా దేతే హై ఆప్ సబ్ లోగోం కా ఆహ్వాన్ కర్తే హై జై జై వాసవి జై వెంకటేశ్వర మా ఆర్యవైశ్య మహిళా విభాగ్ ఆజ్ ప్రెస్ క్లబ్ మే రేతు బంధు ఔర్ రేతు భీమా కి జానిబ్ సే ఏక్ మీటింగ్ మునఖిద్ కీ గయి జిస్మే కిసానో కే తాలుక్ సే గుఫ్తగూ శనీద్ కీ గయి కే కిసానో కో కేసీఆర్ కీ హుకూమత్ మే కుచ్ నహీ మిలా ఇస్ తన్జీమ్ కే మెంబర్ నే హమారే హైటెక్ న్యూస్ సే బాత్ కర్తే హువే హుకూమత్ సే కిసానో కే లియే కుచ్ ముతాలిబే కియే
है, साहब का नाम पांडुरंगा रेड्डी जी है। तो हम क्या है, ये किसानों के वास्ते, किसानों को अभी यह गवर्नमेंट 4,000 पर फसल को दे रहे हैं, एक फसल को 4,000 और एक फसल को 4,000 दे रहे हैं। ये अभी क्या है, ये जो जो फसल को दे रहे हैं, ये अभी सुनने में आ रहे हैं ये बराबर है कि नहीं बाहर सुनने में आ रहे हैं, क्या ये 10 एकड़ को देंगे, 15 एकड़ को देंगे, इसको ये करेंगे बोल के कर रहे हैं। वैसा नहीं करना, जो भी है जिसको जितने भी है आपके नाम पे जितना लैंड है उसको पूरा सब लोगों को 4,000 दे रहे हैं। कोई अभी अभी नेक्स्ट प्रॉमिस कर रहे हैं 5,000 दे रहे हैं बोल के, अभी जो भी दे रहे हैं वो सब सबको लोग सबको दे देना। और ये क्या है, ये देने के बाद क्या है, फसल को जो भी करना है, जो काम करना है, जो किसान काम करता है, वो बाड़ी में काम करता है ना, किसान लेके काम करता है ना, जो फार्मर करे, तो उसको क्या कुछ भी नहीं मिल रहा है बोल रहे, उसको भी मिलना चाहिए। उसको कैसा मिलना, अभी जो सपोर्ट प्राइस को उसको 250 रुपये 300 रुपये पर क्विंटल को इंक्रीज करे तो वो सब किसानों को वो आ जाते, इक्वल आ जाते। तो इसमें अगर एक एकड़ को 10 क्विंटल निकले, समझो 10 क्विंटल में 200 निकले तो 2,000 रुपये बढ़ गया, तो एक 10 एकड़ करे सो उसको 5,000-6,000 मिलता ना पैसा। वो जो कौलू रहतु बोलता ना, कौलू रहतु को भी जो लीज लेके करने वाले को उसको भी ये बेनिफिट हो जाता। अभी इसकी तो अलग अलग कर ही नहीं सकता, लोग बोलते जनता बोलते हम उसको देंगे इसको देंगे, कौन सा हिसाब से देते हैं वो बताना ना, आपको दे रहे बोल रहे कैसा हिसाब से देते, ये कर रहे तो अच्छा है बोल के हम बोल रहे, जो हमारे समय क्या जो बोल रहे हैं सब रईत बंधु है ना, ये रईत बंधु, रईत बंधु ये है ना, रईत बीमा, रईत बंधु रईत बीमा समाख्या। नगर डिवीजन के टीआरएस लीडर ने शेख मतीन ने मीडिया से बात करते हुए अवाम से ये गुजारिश की कि अवाम कार के निशान को वोट देकर टीआरएस को कामयाब बनाए। इन्होंने अपने हमरा के साथ मिलकर अवाम से मुलाकात भी की। अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदार जितने होश पड़ोस मोहल्लेदारी जितने भी है, 7 तारीख के दिन कार के निशान भाई भाई जरा हथड़ो जी भाई अदा करिए भाई मांगो, ये रियासत तेलंगाना के मुस्तहिक अवाम की जमात है, ये कोई हिंदू या कोई मुस्लिम के नाम की जमात नहीं होती। पूरे जितने भी स्कीमात है 4.5 साल में ये गवर्नमेंट करी हुई है, तमाम हजरात से गुजारिश, तेलंगाना करिए। दूसरे भी उम्मीदवार आते हैं यहाँ से, दूसरे दीगर जमातों से, जी अच्छी बात है बोलना भेज देना कार के निशान। मुस्तहिक अवाम के वास्ते जो पार्टी काम कर रही है अपन उसका काम, आपके वोट से इंशाल्लाह अल्लाह अल्लाह के हबीब के सदक़े में आने वाले वक्त में कोई ऐसे कामा जो नहीं है नहीं रुकेंगे। सही है थोड़ा भाई दीगर जमात के लोग आके वोट मांग के गर्मी कैंडिडेट है वो जो खराब मत करिए, सुबह सुबह पहली सबसे मैं सुलेमान नगर डिवीजन से टीआरएस लीडर शेख मतीन, राजेंद्र नगर कॉन्स्टिट्यूंसी माइनॉरिटी इंचार्ज, मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है कि तमाम जितने भी माइनॉरिटीज के अपने जितने भी वोटर्स हैं टी प्रकाश गौड़ को डाल के भारी अक्षरीय से जिताइए। मेरे को उम्मीद है इंशाल्लाह जो है ना आपके जो है ना टी प्रकाश गौड़ साहब 50,000-60,000 वोट से भारी अक्षरीय से विन होने वाले इंशाल्लाह। निशान 7 तारीख के दिन अपना कार का निशान 4 नंबर पे है, 4 नंबर के बटन को दबा के भारी अक्षरियत में टी प्रकाश गौड़ साहब की अदा कीजिए। रहमतुल्लाही व बरकातहू। आज सुलेमान नगर डिवीजन और यहाँ पर मतीन भाई शेख मतीन के ऑफिस के पास से डोर टू डोर पैदल दौरा और चैंपियनशिप, मतलब हर घर पे हमारे शेख मतीन और या नईम भाई कुछ भी नहीं, टोटल अपने एक भाई दूसरे भाई पूरे लोग मिलकर यहाँ पर सुलेमान नगर डिवीजन के अंदर डोर टू डोर अपने प्रकाश साहब को कार को वोट देकर अपने प्रकाश गौड़ साहब को आगे मिनिस्टर देखना बोल के मेरा और शेख मतीन साहब का पूरे डिवीजन पे ऑल लीडर्स जितने भी मेरे पास लीडर्स हैं
और हमारे मतीन भाई या नईम भाई अलग नहीं होते, टोटल दोनों भी एक है, शेख मतीन साहब भी एक ही है, शेख नईम साहब भी एक ही है, पूरे मिलकर यहाँ से अपने प्रकाश गौर साहब को वोट ज़्यादा से ज़्यादा मेजॉरिटी दिए तक हम लोग आप लोगों के साथ रहेंगे। और यहाँ पे आवाम को भी एक ही एक बात बोल रहा हूँ मैं, यहाँ पर हमारे शेख मतीन साहब की भी ऑफिस है, आप लोगों को जो भी अगर तकलीफ़ हैं यहाँ पर ऑफिस पर आइए आप, हम हमारे टी प्रकाश गौर साहब को यहाँ से मिनिस्टर देखने की। नाज़रीन खबरें और भी है, फिलहाल लेते हैं मुख्तसर सा वक्फा। हाईटेक फर्निशिंग वर्ल्ड, वर्टिकल ब्लाइंड्स, वेनेशियन ब्लाइंड्स, रोलर ब्लाइंड्स, इंटीरियर ब्लाइंड्स, ऑफिस ब्लाइंड्स, ऑल काइंड्स ऑफ ब्लाइंड्स अवेलेबल हियर, सर्विस एट योर डोरस्टेप। Our address, Mehdipatnam Road, Talagadda, Hyderabad. Please contact on this number 9700214737. दोस्तों, आज आप सभी के लिए है एक खुशखबरी। अब आप आपका मनपसंद चैनल हाईटेक टीवी देख सकते हैं HTS, RVR डिजिटल, चॉइस नेटवर्क पर। इसके अलावा आप हमारे न्यूज अपडेट्स और प्रोग्राम्स देख सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब पर। लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूले। कीप वॉचिंग हाईटेक टीवी। वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। 7 दिसंबर यानी 5 दिन बाद होगा तेलंगाना में असेंबली इंतखाब, जिसकी तैयारी हर सियासी जमात हर तरह से कर रही है। कोई अवाम से झूठे वादे कर रहा है तो कोई उनसे तरक्की के झूठे सपने दिखा रहा है। इसी इंतखाब को लेकर TRS राजेंद्र नगर MLA टी प्रकाश गौड़ ने एक रैली से खिताब करते हुए अवाम से मुलाकात की और TRS को कामयाब बनाने की अपील की। इस मौके पर धर्मा रेड्डी, मोहम्मद मुर्तुजा अली, श्रवण सुब्बा राव, डेविड और दीगर मौजूद थे। టీడీపీ బీజేపీ మొత్తం కాలేదు ఎక్కడ కూడా అనిపిస్తుంది పార్టీ. కానీ ఈ రోజు ఒకటి యూకులంతా తెలంగాణ వచ్చిన తర్వాత మనం ఎంతో ధైర్యపోయినాం, 60 సంవత్సరాల కాలంలో నిర్వహించుకుపోయినాం. కానీ ఈ రోజు మనం అందరం కూడా ఒక తాటి కింద ఉండి మీరు ఎంతో రావడం చాలా సంతోషం. పెద్దలు ఎదుర్కొన్న పెద్దలందరికీ పేరు పేరున ఈరోజు ఇక్కడ दूध बहुलु डिवीजन बंदे अली गुड़ा इलाके में सरकारी अमले की जानिब से वोटर स्लिप्स की तकसीम अमल में आई, ताकि आवाम को किसी भी किस्म की परेशानी ना हो। ये मुलाजिम सुबह 9 बजे से अपनी ड्यूटी कर रहे हैं और फर्दर फर्दन जाकर उनके वोटर स्लिप्स उन्हें देकर उनसे दस्तखत ले रहे हैं। అది ఏం సార్ ఏమో నిజంగా తాజా పెద్ద చికెన్
నమస్కారం, మేము ఆశా వర్కర్, అలియాబాద్ ఆశా వర్కర్స్. 35 నాది పిఎస్ నంబర్ 35. మేము ఇక్కడ ఓటరీస్ సిప్స్ పంచుతున్నాము అందరికి ఇచ్చేసి. ఇక్కడ 3 డేస్ నుంచి పనిచేస్తున్నాము. ఇంటింటికి వెళ్ళి ఓటరీ స్లిప్ మంచి సైన్ సైన్ పెట్టుకొని ఇస్తున్నాము. ఏరియా వాళ్ళు మొత్తం కోఆపరేట్ చేస్తున్నారు మాకు. కార్డర్ బాయ్స్ కూడా మాకు ఉన్నారు తోడు. آنے والے اسمبلی انتخاب کی تیاری کرتے ہوئے کانگریس پارٹی کی جانب سے وادی مصطفیٰ علاقے کا پیدل دورہ کیا گیا اور عوام سے ملاقات کرتے ہوئے کانگریس کو ووٹ دینے کی اپیل کی گئی. اس موقع پر کوشک ریڈی، شیخ سالم اور پارٹی کے ورکرز بھی شامل تھے. پورا ون سائڈ ہو گیا جیت کیونکہ کرشنا ریڈی کے دیگر کرشنا ریڈی جو 5 سال کا جو ایم ایل اے بنے تھے کچھ کام نہیں کچھ بھی ایک بار بھی ادھر گلی میں نہیں گھوما اس کو کچھ آئیڈیا بھی نہیں ہے کیا پرابلمس ہے کیسا کرنا ہے تو ون سائڈ ہو گئے پورے لوگ ایک ہی بات بول رہے ہیں سبیتا میڈم آنا ہے سبیتا میڈم سے ہی کام ہوگا بول کے بہت کیا بولتے ہیں امید رکھے ڈیفینیٹلی اس بار مہیشورم کانسٹیٹیوئنسی میں سبیتا جی بہت بھاری میزور سے جیتے گی انشاءاللہ. کل ہند مجلس اتحاد المسلمین حلقہ اسمبلی کاروان کے زیر اہتمام قلعہ گولکنڈہ میں ایک انتخابی جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا. اس جلسے میں قائد مقننہ مجلس پارٹی کے اکبر الدین اویسی، حلقہ اسمبلی کاروان کے مجلسی امیدوار کوثر محی الدین، کارپوریٹرز راجندر یادو، عزیز خان پٹھان، محمد نصیر، جاوید ربانی، فرحان کے علاوہ دیگر موجود رہے. جماعت کے امیدوار کی کامیابی کے لیے دعا کرتے ہوئے صدر محترم کی صحت کے لیے، ابھی بھی ملت کی صحت کے لیے دعا کرتے ہوئے جماعت کی کامیابی کے لیے دعا کیجیے. جوش بھی ہے، ہوش بھی ہے، اور ہم کو جوش کے ساتھ ہوش سے بھی کام لینا ہوگا، کیونکہ اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ 70 برس کی آزادی کے اس تاریخ میں کئی انتخابات آئے، کئی امیدوار منتخب ہوئے، کئی حکومتیں بنی، کئی وزیر اعظم آئے، ریاستوں میں کئی چیف منسٹرز آئے، کئی اراکین پارلیمنٹ آئے، کئی اراکین اسمبلی آئے، کئی مرکزی وزراء بنے، کئی ریاستی وزراء بنے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انتخابات ہوتے رہے، لوگ حکومتیں بناتے رہے، حکومت کرتے رہے، لیکن کوئی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ کئی کمیٹیاں، کئی انکوائری کمیشنز بنے اور ساری کمیٹیوں کی رپورٹ یہی بات بار بار بولتے آئے ہیں کہ سب سے پیچھے، سب سے پچھڑے ہوئے،
प्रेस क्लब में मीटिंग के दौरान भारत विकास परिषद तंजीम के मेंबर ने हमारे हाईटेक न्यूज से बात करते हुए बताया कि 2 दिसंबर यानी कल एक प्रोग्राम किया जाएगा जिसमें 8,00,000 तुलबा और तालिबात हिस्सा लेंगे, जिसमें बच्चे गीत सुनाएंगे। उन्होंने तफसीलात से वाकिफ करवाया। भारत विकास परिषद के संस्कार प्रदान योजना के अंतर्गत देश भर में लगभग 8,00,000 विद्यार्थियों के द्वारा राष्ट्रीय समूह गान प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। यह आयोजन शाखा स्तर पर, प्रांत स्तर पर और आखिरी में राष्ट्रीय प्रतियोगिता के रूप में संपन्न होता है। 44th नेशनल ग्रुप सॉन्ग कंपटीशन ये हैदराबाद में होने का निश्चय हुआ है। कल 2 दिसंबर को इस प्रतियोगिता में देश भर के 7 रीजन्स के छात्र छात्राएं इस प्रतियोगिता में हिंदी, संस्कृत और लोक गीत की प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए आएंगे। ये सब लोग बड़ी तैयारी के साथ, म्यूज़िक के साथ, अपने टीचर्स और स्टूडेंट्स के साथ इसमें भाग लेने के लिए आएंगे। देश भर में राष्ट्रीय समूह गान प्रतियोगिता के द्वारा बच्चों में राष्ट्रभक्ति का संस्कार देने का काम भारत विकास परिषद के माध्यम से किया जाता है। इस प्रतियोगिता में वापस जाने के बाद ये बच्चे अपने स्कूलों में उस देशभक्ति के गाने को बराबर गाते हैं और देशभक्ति का जज्बा उनमें निर्माण होता है। कब से चल रहा भारत विकास? ये भारत विकास परिषद का काम लगभग 56 ईयर्स बैक इन 1963 स्वामी विवेकानंद के जन्म शताब्दी के अवसर पर शुरू हुआ और संस्कार के कामों में हम बीजेपी बहादुरपुरा हल्के असम्बली के उम्मीदवार हनीफ अली ने हमारे हाईटेक न्यूज़ के नुमाइंदे शेख महमूद से बात करते हुए दूसरे सियासी जमातों पर तनकीद की और अपने मैनिफेस्टो के ताल्लुक से बात करते हुए कहा कि उनका सबसे बड़ा मुद्दा है कि वो बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार देंगे और इलाके की तरक्की करवाएंगे। उन्होंने अपने ख्याल का इजहार किया। जब पार्टी का मैनिफेस्टो क्या होगा बहादुरपुरा कॉन्स्टिट्यूएंसी से? देखिए, आप सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मेरा बहादुरपुरा असेंबली के लिए जो मैनिफेस्टो है वो सबसे पहले, क्योंकि ये जबानी या धोखा या झूठे वायदा का मैनिफेस्टो नहीं रहेगा बल्कि ये सच्चाई पर मुबनी रहेगा, क्योंकि मैं सच के हिसाब में ही जाना जाता हूँ। चुनाव तो यानी लड़ रहा हूँ लेकिन मेरे सामाजिक भलाई के जो काम हैं शहर हैदराबाद ही नहीं, रियासत तेलंगाना, रियासत साबिक रियासत मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश, बल्कि सारे हिंदुस्तान में उसकी चर्चे होते हैं। मैं खिदमत खल्क के लिए काम करता हूँ। सबसे पहली मेरी जिम्मेदारी होगी कि इन हल्के जात में कारवान हल्के के मजलिसी उम्मीदवार कौसर मुहियुद्दीन ने मुख्तलिफ मोहल्ले जात रॉक हिल्स, पैरामाउंट कॉलोनी, बहादुर यार जंग कॉलोनी, कादर बाग, इमरान नगर और दिगर इलाकों का पैदल दौरा करते हुए घर घर जाकर आवाम से मुलाकात की और मजलिस के निशान यानी पतंग को वोट देने की अपील की। इस मौके पर कसर तदाद में आवाम नजर आई। Thank you.
बहादुरपुरा हल्के असम्बली के मजलिसी उम्मीदवार मौजम खान ने ताड़बन और दीगर इलाकों का पैदल दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और आने वाले 7 दिसंबर यानी पोलिंग के दिन पतंग के निशान को वोट देकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब बनाने की अपील की। कुलसुमपुरा पुलिस स्टेशन हदूद में पेश आया कत्ल का वाकया, एक खातून पर नामालूम अफराद ने किया हमला। तेलंगाना के नौ मुंतखबा कांग्रेसी नायब सदर जफर जावेद को मुबारकबाद देने के लिए कर्नाटक के कांग्रेसी मिनिस्टर जमीर अहमद पहुंचे हैदराबाद। केसीआर की अवामी मीटिंग में मुसलमान शख्स के साथ बरहमी पर कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी माइनॉरिटी डिपार्टमेंट चेयरमैन सईद अहमद ने कहा एक वजीर आला को ये जेब नहीं देता। आने वाले असेंबली इंतखाब की तैयारी करते हुए टीआरएस और एमआईएम पार्टी के कारकुनान ने मिलकर किया पैदल दौरा। और साइबराबाद सीपी की जानिब से मरो जन्म नामी प्रोग्राम का किया गया इनेकाद। हाईटेक न्यूज में फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, देखते रहिए हाईटेक टीवी। अल्लाह हाफिज।
दोस्तों आज आप सभी के लिए है एक खुशखबरी। अब आप आपका मनपसंद चैनल हाईटेक टीवी देख सकते हैं HTS, RVR डिजिटल चॉइस नेटवर्क पर। इसके अलावा आप हमारे न्यूज अपडेट्स और प्रोग्राम्स देख सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब पर। लाइक करें, शेयर करें और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलें। कीप वॉचिंग हाईटेक टीवी।